Hello my dear kids, good morning. This is our GA class and as you can see ये कौन है? ये है F for farm animals. कौन है ये है farm animals. एंड फार्म एनिमल्स किसको कहते हैं? फार्म एनिमल्स उसको कहते हैं जो किसी स्पेशल पर्पस से रखे जाते हैं. एनिमल्स को हम स्पेशल पर्पस से रखते हैं. लाइक काऊ से हमें क्या मिलता है? काऊ हमें मिल्क देती है ना, तो काऊ का मिल्क सेल करके मनी अर्न करते हैं. तो ये इसका स्पेशल पर्पस हो गया. एंड इसी तरह से शीप से हमें वूल मिलता है, तो ये भी स्पेशल पर्पस हो गया. तो अभी हम कुछ फार्म एनिमल्स को देखेंगे, ठीक है. एंड उनका फूड देखेंगे, वो क्या ईट करते हैं और हमें क्या मिलता है, ठीक है. तो ये कौन है? ये है एस फॉर शीप. एस फॉर शीप एंड शीप गिव्स अस वूल. एंड डू यू नो डियर किड्स, वूल किसको कहते हैं? अच्छा, जब विंटर सीज़न आता है तो बहुत तेज़ी से ठंडी हवा चलती है ना, और हमें बहुत ज़ोर से ठंडी लगती है. तो ठंडी लगती है तो हम क्या करते हैं? अरे हम तो स्वेटर पहनते हैं ना. तो वो स्वेटर किससे बना होता है? वो तो वूल से बना होता है ना. तो वूल हमें किससे मिलती है? वूल हमें शीप से मिलती है. ये है एस फॉर शीप. एस फॉर शीप. एंड ये किस कलर की शीप है? ये है ब्राउन कलर की शीप. एंड ये ब्लैक कलर की भी होती है, वाइट कलर की भी होती है ना. ये है एस फॉर शीप. नेक्स्ट ये है डी फॉर डक. कौन है ये है डी फॉर डक. एंड डक कहाँ पे रहती है? डक तो पॉन्ड या रिवर में भी रहती है ना. एंड डक क्या ईट करती है? डक कॉर्न ईट करती है. ये है डी फॉर डक. एंड ये है पी फॉर पिगी. पी फॉर पिग. पिग, वाओ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल. ये कौन है? ये है पी फॉर पिग. पी फॉर पिग. एंड पिग का यूज़ कहाँ होता है? पिग से ना, ये इसके यहाँ पे ना हेयर होते हैं, तो जिनसे ना ब्रश बनता है. ब्रश बनाने में उनका यूज़ करते हैं. तो ये है पी फॉर पिग. एंड पिग कौन है? पिग है फार्म एनिमल. नेक्स्ट ये है एच फॉर हैन. हैन से हमें क्या मिलता है? हैन से तो हमें एग मिलता है और मीट भी मिलता है. मीट मिलता है ना, एग मिलता है और मीट मिलता है. नेक्स्ट ये कौन है? ये तो है डी फॉर डोंकी. कौन है ये है डी फॉर डोंकी. एंड आपको पता है ये बहुत ज़्यादा हार्ड वर्कर होता है. ये सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है. ये है डी फॉर डोंकी. एंड ये हॉर्स की तरह लगता है ना, बट हॉर्स नहीं होता, ये तो डोंकी है. एंड ये कौन है? वाओ, ये है एच फॉर हॉर्स. कौन है ये है एच फॉर हॉर्स. एंड ये भी फार्म एनिमल है. एंड हॉर्स क्या ईट करता है? हॉर्स तो हे ईट करता है. कौन क्या ईट करता है? हे, जिससे वो सूखी ग्रास होती है ना, उसको ईट करता है. ये है एच फॉर हॉर्स. नेक्स्ट ये कौन है? ये तो है डी फॉर डॉग. ये है डी फॉर डॉग. एंड डॉग इज ऑल्सो फार्म एनिमल. एंड डॉग कैसे करता है? बूं बूं. ये हमारे घर में भी होता है ना. एंड ये फार्म एनिमल है. नेक्स्ट ये कौन है? ये वाओ, ये तो ब्लैक एंड वाइट काऊ है. ये है सी फॉर काऊ. सी फॉर काऊ. एंड काऊ क्या ईट करती है? काऊ तो ग्रीन ग्रीन ग्रास ईट करती है. ग्रीन ग्रीन ग्रास ईट करती है ना. एंड हमारे घर पे भी आती है. ये है सी फॉर काऊ. एंड काऊ से हमें क्या मिलता है? काऊ से हमें मिल्क मिलता है, जिससे हमारी बोन्स स्ट्रांग होती हैं एंड हम बहुत पावरफुल बनते हैं. तो ये है सी फॉर काऊ. एंड वाओ, ये कौन है? ये तो है ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल रैबिट. कौन है ये? ब्यूटीफुल रैबिट. एंड रैबिट क्या ईट करता है? रैबिट तो कैरेट ईट करता है ना. सी फॉर कैरेट ईट करता है ना. ये है आर फॉर रैबिट. एंड वाओ, इट्स सो ब्यूटीफुल ना. ये है आर फॉर रैबिट. एंड किड्स, नाउ वी विल सी इन बुक. सो दीज आर सम एनिमल. एंड ये कौन से एनिमल्स हैं? ये हैं फार्म एनिमल्स. एफ फॉर फार्म एनिमल्स.
एंड इनको ना हम किसी विशेष पर्पज से रखते हैं। जैसे काऊ से हमें क्या मिलता है, काऊ से हमें मिल्क मिलता है ना, तो मिल्क को क्या करते हैं लोग सेल करते हैं एंड इससे मनी अर्न करते हैं। तो ये है गॉट, फर्स्ट है ये है जी फॉर गॉट। एंड गॉट से हमें क्या मिलता है, गॉट से हमें मिल्क मिलता है। एंड गॉट क्या ईट करती है, गॉट तो ग्रास ईट करती है। एंड ये है सी फॉर काऊ, काऊ को तो आप सभी जानते हो ना, हमारे गेट से भी निकलती है काऊ, काऊ को हम रोटी भी खिलाते हैं, ये है सी फॉर काऊ। एंड काऊ, काऊ क्या ईट करती है, काऊ भी ग्रास ईट करती है। एंड काऊ से हमें क्या मिलता है, काऊ गिव्स अस मिल्क, काऊ हमें क्या देती है, काऊ मिल्क देती है। एंड मिल्क पीने से क्या होता है, मिल्क पीने से हम स्ट्रांग होते हैं, हमारी बोन्स अच्छी होती हैं, है ना। तो ये है सी फॉर काऊ, दैट्स वाई वी शुड टेक मिल्क। एंड ये है एस फॉर शीप, एस फॉर शीप। एंड शीप क्या ईट करती है, शीप इज ऑल्सो ईट ग्रास। एंड शीप से हमें क्या मिलता है, शीप से हमें वूल मिलता है। एंड अच्छा आप जानते हो वूल किसको कहते हैं, जब विंटर सीजन आता है तो हमको बहुत तेज़ ठंडी लगती है ना, तो हम लोग स्वेटर पहनते हैं, तो वो स्वेटर किससे बने होते हैं, वूल से बने होते हैं। किससे बने होते हैं, वूल से बने होते हैं। तो वूल हमें किससे मिलता है, शीप से। किससे मिलता है, एस फॉर शीप से। एंड ये है पी फॉर पिग, कौन है ये है पी फॉर पिग। पिग भी बहुत यूज़फुल होता है, पिग के हेयर से ब्रश बनता है। एंड तो ये है पी फॉर पिग, कौन है ये है पी फॉर पिग। एंड नेक्स्ट इज, ये कौन है, ये है एच फॉर हैन, एच फॉर हैन। एंड हैन से हमें क्या मिलता है, हैन से हमें मीट मिलता है एंड एग भी मिलता है ना, एग भी देता है हैन, एच फॉर हैन। ये है डी फॉर डक, ये कौन है, ये है डी फॉर डक, डक इज ऑल्सो फार्म एनिमल। एंड ये है डी फॉर डोंकी, डी फॉर डोंकी। एंड डोंकी क्या करता है, डोंकी तो सामान ले जाता है। एंड ये है एच फॉर हॉर्स, एंड ये क्या ईट करते हैं, ये ग्रास ईट करता है। एंड ये हॉर्स क्या ईट करता है, हॉर्स तो हे ईट करता है। हॉर्स क्या ईट करता है, हे, वो जो सूखी ग्रास होती है ना वो ईट करता है, उसको कहते हैं हे। तो ये है एच फॉर हॉर्स, ये है डोंकी, ये है हैन, ये है हॉर्स एंड ये है डक। ओके किड्स, हैव अ वंडरफुल डे, टेक केयर, बाय।